राधे राधे सभी को। चलिए आज हम बनाते हैं नवरात्रि के लिए स्पेशल थाली। मैं बना रही हूँ आलू के चिप्स और उसके साथ सर्व करूँगी दही। तो आप देखिए मैं चिप्स की कटिंग कर रही हूँ। चिप्स की कटिंग करने के बाद मैं उसमें डालूँगी, घोल बनाऊँगी सिंगाड़े के आटा। सिंगाड़े का आटा लेके मैंने उसमें थोड़ा पानी डाला है। पानी मैंने धीरे धीरे करके डाला है कि जिससे वो ज़्यादा ना गीला हो जाए ना ज़्यादा पतला हो जाए। पर ज़्यादा पतला हुआ तो हमारे चिप्स बन नहीं पाएंगे, तो उसको हमें नॉर्मल रखना है कि ना ज़्यादा गाढ़ा हो ना ज़्यादा पतला हो। उसको मैं बार बार चला रही हूँ कि जिससे उसकी मुझे पता चल सके कि वो कैसा बना है। अब चलिए अब इसको फ्राई करने के लिए कढ़ाई रखते हैं। कढ़ाई में मैंने डाल दिया तेल। तेल के साथ फिर मैंने मसाले में आटे में डाल लिया है नमक और काली मिर्च, और मैंने इसमें थोड़ा सा धनिया भी ऐड किया है। धनिया आप ऑप्शनल है अगर आप डालना चाहते हैं। मुझे धनिया बहुत पसंद है इसलिए मैंने ऐड किया है इसमें। बाकी मैं आपको दिखाती हूँ मैं कैसे फ्राई कर रही हूँ इसे। ये बहुत खाने में टेस्टी होते हैं। आप इसे घर पे एक बार ज़रूर ट्राई करना। ये व्रत के लिए बहुत ही अच्छे और खाने में पाचन भी देते हैं। और मैं आलू फ्राई कर रही हूँ। बचे हुए आलू जो थे काली मिर्च और नमक डाल के उनको मैं फ्राई कर रही हूँ। मैंने इसमें सिर्फ थोड़ा सा धनिया ऐड किया है। धनिया मैं आपको फिर बता रही हूँ ऑप्शनल अगर आप डालना चाहते हैं तो। अब देखिए हमारी थाली तैयार है। ये बहुत यम्मी